दोस्तों चलिए सुनते हैं हमारे सौरमंडल के प्लैनेट्स की रहस्यमय साउंड्स, जो कि नासा और दुनिया के और भी स्पेस एजेंसीज की भेजी गई स्पेसक्राफ्ट की द्वारा रिकॉर्ड किया गया है। और बेटर एक्सपीरियंस के लिए हेडफोन यूज करना मत भूलना। नंबर 1 जुपिटर। नंबर 2 मार्स। नंबर 3 सन। नंबर 4 मर्क्यूरी। नंबर 5 अर्थ। वीडियो अगर पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर देना।